हेलो माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं वीडियो शूट करने लग गई और मुझे ना अचानक से हिचकी आने लग गई, तो मैंने सोचा चलो हिचकी के साथ मैं वीडियो बना लेती हूँ। तो ये वीडियो मैं अलग से बनाऊँगी। आज का वीडियो थोड़ा अलग से आएगा, मीन्स कि ये लाइव वीडियो है हिचकी वाला। तो मैं बड़े बना रही थी, ये देखिए, देख रहे हो आप, बड़े बना रही हूँ प्लस कड़ी बना रही हूँ। बड़े बनाते बनाते मुझे आ गई हिचकी, तो मैंने मेरे बेटे से बोला कि टीवी का वॉइस बंद करो ताकि आप लोगों को मेरा साउंड अच्छे से सुनाई दे। वीडियो जो हिचकी वाला वीडियो होता है उसे आप लोग बहुत ज़्यादा लाइक करते हो, पसंद करते हो, तो मैंने सोचा चलो बना लेते हैं भाई। और मेरी हिचकी ना पूरे 4-5 महीने की बाद आई है, और आप सभी को पता है कि मेरी जो हिचकी है वो बहुत देर तक चलती है, मतलब आप सोच सकते हो आज दिन भर चलेगी। तो मैंने सोचा थोड़ा बहुत पार्ट तो शूट करना बनता है भाई। अभी तो बस 1 मिनट हुए हैं, थोड़ा बहुत तो शूट करना बनता है। और आप लोगों का रिस्पांस अच्छा मिलता है मुझे हिचकी वाले वीडियो पे। तो मैं बना रही हूँ बड़े एंड कड़ी फास्ट के लिए। आज हमारा है नवरात्र का उपवास और आज 7वां दिन हो गया भाई। मेरे बच्चों ने यार, मैं जब भी बोलने जा रही हूँ, मैं ये बोलने जा रही थी कि मेरे बच्चों ने भी आज फास्ट किया है। आज नहीं, 7-8 दिन से करा ही है, मतलब पहले दिन से। कढ़ी उबलने लग गई थी तो मैंने उसे धीमी आंच पे रख दिया है। और ये देखिए बड़े हमारे अच्छे से फ्राई होने लग गए हैं। तो आप लोग मेरे दूसरे वीडियोस पर भी इतना ज़्यादा लाइक करा करो और मेरे वीडियोस को पसंद करा करो भाई। सिर्फ आप हिचकी वाले वीडियोस को लाइक करते हो, शेयर करते हो ज़्यादा से ज़्यादा। जब भी मैं हिचकी लेती हूँ ना, पेट की सारी जो, मतलब कुछ खाया तो नहीं है अभी, पर जो कुछ खाया होता है ना वो भी ऊपर आने को लगता है। ऐसे लगता है कि ऊपर आ जाएगा। ओह माय गॉड। तो ये देखिए हिचकी, 1 मिनट मोबाइल ऊपर कर लेती हूँ। हिचकी इतनी तेज वाली आती है ना मुझे, पसीने तो भाई गॉड बहुत ही ज़्यादा आ रहे। पानी दे रहे राज मतलब, और ठंडा नहीं, सादा भी चलेगा, मटके वाला। तो मेरे मुंह में छाले हो गए हैं ना, इस वजह से पानी भी ज़्यादा ठंडा नहीं पी सकती मैं। तो बड़े खाने हैं आपको, ये देखिए गर्मा गर्म बड़े किसको खाने हैं। मेरे पे ऑयल गिर जाएगा भाई। बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं बड़े, और राज वेट कर रहा है कि कब मिलेंगे कब नहीं। बार बार किचन में आ रहा है, ये देखो, इधर आओ इधर आओ इधर आओ, बार बार किचन में आ रहा है कि बने कि नहीं बड़े। तो मैं पानी पी लेती हूँ, देखते हिचकी बंद होती है या नहीं। स्वाद भाई। छाला दुखला। क्या मन हिचकी पूर्ण दिवसभर चालेल माझी आई हिचकी राहिली म्हणजे चालूच राहतो दिवसभर। श्वास बंद करावा लागतो तेव्हा हिचकी बंद होते माझी। स्वाद घ्या, पाणी नको बाबा, मला त्रास होतो याचा छाल्यांचा। वीडियो की लेंथ हो चुकी है 444 मिनट्स। तो मैं सोच रही हूँ कि मैं अपना ये जो वीडियो है ना ये बंद कर लूँ, बिकॉज वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी। और वैसे आज मुझे हिचकी तो दिन भर आने वाली है, देखेंगे और एक वीडियो शूट कर लेंगे। चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय बाय।